मैं डॉक्टर एन.के. प्रसाद। आज मैं आपको सर्दी और ज़ुकाम के बारे में बतलाऊँगा। आज जो मौसम इस कदर बदल रहा है कि एकाएक गर्मी पड़ रहा है या एकाएक ठंडी का मौसम टाइप से आ जा रहा है, ठंडा मौसम हो जा रहा है, तो इसमें सर्दी का इन्फेक्शन जो है, नाक में म्यूकस मेम्ब्रेन जो है इन्फेक्टेड हो जा रहा है और उसमें सूजन हो जा रहा है और इस कारण आपके नाक से पानी बहना, बार बार रुक रुक करके छींके आना या लगातार छींके आना और सर में दर्द हो जा रहा है, कनपट्टी में दर्द हो जा रहा है, आवाज़ बैठने लग रहा है और आपका शरीर का तापमान भी बढ़ यानी बुखार हो जा रहा है, जिसमें आपको 99 डिग्री से लेकर के 101 डिग्री तक हो सकता है। तो इस प्रकार के इन्फेक्शन बदलते हुए मौसम में होना आम बात है। तो ये तो कोई हानिकारक नहीं है, लेकिन अगर इसको इग्नोर किया जाए तो यह दूसरी बीमारी को भी जन्म दे सकता है। इससे शरीर सुस्त पड़ जाता है और बुखार ज़्यादा दिन भी लग सकता है। तो यह सामान्य जो कारण है हमारे जो इस मौसम के बदलाव का, तो इसको हम लोग आसानी से रोक सकते हैं। तो ये होता क्यों है? तो मौसम तो बदलने से होता ही होता है। तो साथ में आप यदि किसी को सर्दी लग गया है तो उसके आमने सामने बैठकर बात कर रहे हैं, उसका तौलिए का इस्तेमाल कर रहे हैं या उसका रुमाल का इस्तेमाल कर रहे हैं या उसका बेड का इस्तेमाल कर रहे हैं, या आप सैलून में कहीं पे बाल कटवाने गए तो वहाँ एक ही तौलिया से हर आदमी का जो है साफ़ सुथरा किया जाता है, यानी शरीर को, चेहरे को पोंछा जाता है। तो उस तरह से भी आपको इन्फेक्शन लग सकता है इस तरह, और आपको सर्दी, खांसी ये सब आपको हो सकता है। तो कोल्ड और कोराइजा जो आज जो हो रहा है उसका मैं एकदम सिंपल सा दवा मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। घरेलू उपचार आप एकदम आराम से कर सकते हैं और इस तरह का इन्फेक्शन ना आपको होगा। और यदि हो भी गया है तो इसको बिल्कुल आप 2-3 दिन के अंदर में ठीक कर सकते हैं। इसमें 1 रुपया खर्च नहीं। आपके पास अगर नींबू है तो नींबू को लाइए, इसको अच्छा से समझिए। 1 गिलास गर्म पानी कीजिए और उसमें 1 नींबू का पूरा रस डाल दीजिए और उसमें मात्रा के अनुसार नमक डालिए और उसको खाना खाने के तुरंत बाद पीजिए। 4 दिन आप सुबह शाम ऐसा करते हैं तो आपका सर्दी और इन्फेक्शन बिल्कुल गायब हो जाएगा। यदि अगर उसके साथ अगर खांसी भी आपको है तो वहीं वाला पेय में जो आप बना रहे हैं उसमें आप 5-7 दाना आप गोल मरीच का उसमें पीस कर बुक कर उसमें डाल करके और उसको हिला दीजिए और पीजिए। आपका जो है सर्दी और उसका इन्फेक्शन एकदम से गायब हो जाएगा। एकदम आजमाया हुआ है यह, तो इसको आप प्रयोग करें, एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आप होम्योपैथ में दवा लेना चाहते हैं तो लिख लीजिए एलियम सिप्पा। एलियम सिप्पा 200 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह शाम खाना खाने से पहले लीजिए। और दूसरी दवाई इसका है आर्सेनिक एल्ब। आर्सेनिक एल्ब भी लेना है आपको 6x से ले करके 200 पोटेंसी तक। अगर कोई पोटेंसी मिल जाए तो आप लीजिए और इसका 4 बूंद सुबह में या शाम में खाना खाने से पहले एक टाइम ही लेना है, 4 बूंद। ये 4-5 दिन तक पीजिए, आपका बिल्कुल ही सर्दी समाप्त हो जाएगा। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि यह जानकारी बहुत लोगों को बांटिए, शेयर कीजिए और ख़ुद भी लाभ उठाइए और अन्य लोगों को लाभ उठवाइए। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। इसमें आपका कोई खर्च नहीं लग रहा है, लेकिन अगर लाइक सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो ये आपकी जानकारी, न्यू अपडेट भी आपको पहुंचेगी और दूसरे लोग को आप बता भी पाएंगे और खुद भी लाभ उठा पाएंगे। तो यदि लाइक सब्सक्राइब करने में आपका कोई नुकसान नहीं होता है और किसी लोगों का भला हो जाता है तो निश्चित रूप से ही ये काम आपको करना ही चाहिए। और मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही आपको एक अच्छा और बहुत बढ़िया इलाज किसी खास बीमारियों को मैं बताने वाला हूँ, इसलिए लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।